हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल जिसका नाम है एंजॉय। और फ्रेंड, मैं आज ये जो वीडियो बना रहा हूँ वो मैं सिर्फ इसलिए इस मोटो से बना रहा हूँ कि जो पेटीएम के जो चीज़ होती है 100% कैशबैक की जो चीज़ें होती है वो घर पर आती है। आप सब जानते हो घर पर आती है, पर वो जो चीज़ें होती है उसकी क्वालिटी कैसी होती है आप में से किसी को भी नहीं पता। मतलब वो हमें तकरीबन मुफ्त में ही देती है, सिर्फ उसका जो शिपिंग चार्ज होता है वही लगा के वो तकरीबन मुफ्त में ही देती है। पर वो हमारे घर पे आता है तो वो प्रोडक्ट कैसा होता है उसके बारे में तो आज तक शायद किसी भी यूट्यूबर ने वीडियो नहीं बनाया है। तो फ्रेंड, मैं आज बना रहा हूँ उसी चीज़ की, मतलब अनबॉक्सिंग तो नहीं बोल सकते, पर मैं आपको सिर्फ एक रिव्यू दे सकता हूँ कि ये प्रोडक्ट कैसे होते हैं। तो फ्रेंड, आप जानते हो कि अभी कुछ दिनों पहले पेटीएम ने एक सेल निकाला था जिसमें उसने बोला था कि आपको 100% कैशबैक मिल रहा है। तो मैंने उसमें से कुछ चीज़ें मंगाई है। सबसे पहले तो चीज़ें है ये जो चीज़ है वो है किशमिश। वो जो है रासा फूड और कॉरपोरेशन की तरफ से मैंने मंगवाई थी 400 ग्राम्स ऑफ किशमिश। तो एक चीज़ ये है, और ये दूसरी चीज़ जो ये है वो है डॉक्टर ऑर्थो का पेन रिलीफ स्प्रे, जो वो मैं सबसे पहले आपको ये खोल के दिखाता। सबसे पहले करते हैं इसको साइड और लाते हैं हमारे डॉक्टर ऑर्थो के स्प्रे को। तो ये जो है आप जानते हो पेटीएम की वो जो पैकेजिंग होती है वो इतनी भी बढ़िया नहीं होती है, पर जैसे भी है मुफ्त में तो भाई मिलता है सामान, तो उसमें तो हम कुछ निकाल नहीं सकते हैं प्रॉब्लम। तो फ्रेंड, ये जो चीज़ है एक बिल दिया हुआ है उन लोगों ने, जिसमें उन्होंने लिखा है कि ये भाई फलाना ढिकना। तो फ्रेंड, ये देखिए ये 3 स्प्रे है। ये जो स्प्रे है वो मेरे को मिले हैं सिर्फ 60 रुपीज़ में। हाँ, सिर्फ 60 रुपीज़ में। इसकी मार्केट प्राइस जो है लिखी है जो है 127 रुपीज़। तो ये फिर भी मेरे को मिला है सिर्फ 20 रुपीज़ में। तो ये कोई बुरी स्कीम नहीं है फ्रेंड, ये ऑफर कोई भी बुरी नहीं है। तो ये देखिए मैंने इसको इधर देख लिया है, मतलब ये पूरा भरा हुआ है। ऐसा नहीं है कि आपको आधा अधूरा प्रोडक्ट देता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार इसको स्प्रे करके। ये देखिए फ्रेंड, ये स्प्रे हो रहा है। कोई भी प्रोडक्ट ऐसा नहीं है, मतलब इन तीनों में से कोई भी स्प्रे ऐसा नहीं है कि ये आधा है ये फिर ये पूरा, ऐसा कोई नहीं है। सारे तीनों के तीनों बहुत अच्छे हैं। तो फ्रेंड, ये सबसे पहले बात हुई हमारे डॉक्टर ऑर्थो के स्प्रे की। और ये जो स्टॉक था वो सिर्फ आई थिंक 50 मिनट में आउट ऑफ स्टॉक हो गया था। मतलब बहुत सारे लोगों ने इसको ऑर्डर किया, क्योंकि आप सब जानते हैं हमारे घर में कोई ना कोई एक ऐसा पर्सन तो होता ही है जिसको बैग का पेन या फिर उसका किसी का पेन होता है। तो फ्रेंड, ये चीज़ जो है वो ये मतलब बहुत अच्छी, मतलब 100% में भी पेटीएम बहुत अच्छी चीज़ें देता है। और फिर दूसरी चीज़ जो आती है हमारे किशमिश की है, तो इसको भी फटाफट से ओपन कर देते हैं। तो फ्रेंड, ये जो है प्रोडक्ट मैंने उसको ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ। ये देखिए, ये मेरा जो किशमिश का पैकेट है इसमें भी बिल दिया हुआ है उन लोगों ने। ये मेरे को कुल पड़ा था सिर्फ 78 रुपीज़ में। और ये स्प्रे मेरे को पड़ा था, मतलब ये जो स्प्रे देखा आपने वो पड़ा था मेरे को सिर्फ 60 रुपीज़ में। मतलब एक स्प्रे का 20 रुपीज़, 3 के मेरे को 60 रुपीज़ देने पड़े। तो ये जो मैंने आलमंड मंगाया था, एक का वजन है 200 ग्राम्स। आप लोग देख सकते हैं एक का वजन है 200 ग्राम्स और इसका प्राइस है 175। और मेरे को 2 पैकेट के सिर्फ 80 रुपीज़ देने पड़े थे। और ये बाज़ार के प्राइस से, मतलब जो आप किसी भी रिटेलर के यहाँ से लेने जाओगे तो उससे तो आपको बहुत सस्ता पड़ेगा। तो फ्रेंड, ये देखिए मैंने अभी ओपन किया था, और इसका जो स्वाद है ना, आप बाज़ार से ला के देखोगे और इसका स्वाद देखोगे तो ये बहुत ही अलग है फ्रेंड। इसका स्वाद एकदम फ्रेश है। आप एक बार ट्राई करके देखो इसको। अगर अगली बार 100% कैशबैक का ऑफर आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। आप में से बहुत सारे लोग इसीलिए 100% कैशबैक में नहीं पड़ते हैं, क्योंकि आप लोगों को ऐसा लगता है कि हम प्रोडक्ट के थोड़े तो पैसे चुका ही रहे हैं जो डिलीवरी चार्ज है, पर अगर उसमें प्रोडक्ट अच्छा नहीं निकला तो। और फ्रेंड, ये मैंने वीडियो बना दिया है, और मैं आपको जो वीडियो मतलब जो भी प्रोडक्ट सजेस्ट करूँगा आप वही प्रोडक्ट खरीदिए, क्योंकि मैं जानता हूँ कि वो प्रोडक्ट कभी आपके साथ धोखा नहीं करेगा। और वो जो प्रोडक्ट होते हैं, ये देखिए आप किशमिश बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के हैं। और आप चाहो तो अगली बार जब 100% कैशबैक का ऑफर आएगा मैं आपको बता दूंगा। और उसके लिए सबसे पहले आपको करना पड़ेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, और जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। ये ऑफर आप टेंशन मत लीजिए, महीने में ये 2 से 3 बार तो निकालता ही है। और आप अभी भी कुछ खरीदना चाहते हो तो पेटीएम मॉल में जाके खरीदिए। और आपको मैं एक ऑफ़र बता रहा हूँ जो पेटीएम मॉल ने अभी कुछ दिनों पहले किया है। आपको लिखना है WELC 100। तो आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदेंगे, मतलब आपको क्या खरीदना है, कोई टेक्निकल चीज़ खरीदिए, जैसे कि सेल्फी स्टिक खरीदिए, ऐसी कुछ चीज़ खरीदिए जिसमें आपको 100% का कैशबैक मिल जाएगा। आई मीन जो प्रोडक्ट होता है उसका 100% कैशबैक, 100 रुपीज़ तक का कैशबैक मिल जाएगा। आपको सिर्फ पे करना पड़ेगा जो 20-25 रुपीज़ है। तो आप एक बार ट्राई करके देख लीजिए, अभी भी पेटीएम मॉल में एक्टिव है। और बात रही इस प्रोडक्ट की जो आपको 100% कैशबैक देता है, तो वो ऑफर जब आएगा मैं आपको वीडियो बना के दिखा दूंगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को। ये वीडियो बनाने का मेरा मोटिव और कुछ नहीं था, सिर्फ इतना ही मैं आपको बताना चाहता था कि ये जो प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छे होते हैं। कोई भी ऐसा नहीं होता कि
ऐसा नहीं होता कि ये लोग प्रोडक्ट हमें जैसे तैसे दे देते हैं। 100% कैशबैक है, पर वो उसके मुकाबले तो ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो बस एक छोटा सा रिव्यू था, वही समझ लीजिए आप। थैंक यू फॉर वॉचिंग।